आज की रेसिपी है बेसन के लड्डू। इसे बनाने के लिए हमने एक पैन में ऑयल लिया है, उसमें बेसन डाल दिया है और बेसन को अच्छी तरह ऑयल में मिक्स कर दिया है। इसे तब तक मिक्स करना है जब तक इसका कलर थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। जैसे ही गोल्डन ब्राउन हो जाता है आप देखेंगे इसके ऊपर घी आने लग गया। जैसे ही आपको दिखे कि इसके ऊपर घी आ गया, इसने घी अलग कर दिया है आटे से, तो आप इसमें कार्डेमम पाउडर मिलाइए और थोड़ा सा आप अपने अकॉर्डिंग शुगर मिला दीजिए। शुगर मिलाने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करके इसे किसी भी शेप में आप बना सकते हैं। मैंने इसे राउंड शेप में बनाया है। प्लीज वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड फॉलो करना ना भूलें।